रेलवे स्टेशन रोडी और ये सुबह सुबह का नज़ारा है। नाज़रीन, सुबह सुबह का टाइम है और मैं रेलवे स्टेशन रोडी पे खड़ा हूँ। नीचे ग्रीन लाइन डाउन है जो अभी पंजाब रवाना होगी रोडी से। मेरा बेटा अभी चढ़ा है जाफर एक्सप्रेस डाउन में। नाज़रीन, सामने से जाफर एक्सप्रेस डाउन आ रही है रोडी पर और ये मिल्लत एक्सप्रेस कराची जा रही है। रात के वक्त ट्रेनों का माशाल्लाह रश होता है रोडी में। अभी सुबह के 5 बजे हैं और मैं अपने बेटे को ड्रॉप करने आया हूँ जाफर एक्सप्रेस के लिए। और ये सामने से जाफर एक्सप्रेस आ गई है। और इस तरफ से जो है मिल्लत एक्सप्रेस जा रही है।